हेलो गाइस, वेलकम टू माय चैनल मिस्टीरियस टेक जीएनटी। और गाइस, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि बहुत सारे जो यूजर्स है Redmi Note 5 Pro के, उनको बहुत दिनों से बिल्कुल सेम प्रॉब्लम आ रही है। वो प्रॉब्लम ये है कि जो उनकी स्पीकर आउटपुट है दिनों दिन वो रिड्यूस ही होता जा रहा है और अपने आप ही वो थोड़ी देर बाद रिड्यूस हो जाता है। पिछले 2-3 अपडेट से मुझे भी ये प्रॉब्लम फेस करने को मिल रही है, तो मैंने सोचा 2-3 अपडेट्स का वेट कर लेता हूँ क्या अब तक Xiaomi इसे अपडेट के थ्रू इंप्रूव कर दे। पर गाइस, अभी तक ये प्रॉब्लम जो इंप्रूव नहीं करी गई है Xiaomi की तरफ से, तो यार मैंने सोचा कि अब सर्विस सेंटर ही जाना सही होगा। तो मेरा जो नियरेस्ट सर्विस सेंटर है नेहरू प्लेस का, मैं वहां पे आज जा रहा हूं और वहां पे मैं देखूंगा कि सर्विस सेंटर वाले मुझे क्या मेरा फोन ठीक करके देते हैं, क्या मेरी क्वालिटी साउंड की इंप्रूव होती है या फिर नहीं। इस वीडियो को पूरा देखना, मैं सब कुछ आपको बताऊंगा कि आपकी जो वॉल्यूम आउटपुट है वो सही होगी या फिर नहीं होगी, आपको वहां पे सर्विस सेंटर जाना चाहिए या फिर नहीं। तो ये व्लॉग टाइप में वीडियो रहेगी यार पूरी, और उसमें सारी इन्फॉर्मेशन आपको मिल जाएगी कि आपको जाना चाहिए, आपको सब साउंड ठीक होगा या जो प्रॉब्लम आती है वो आपकी फिक्स होती है सर्विस सेंटर में या फिर नहीं। तो चलिए गाइस, अगर वीडियो अच्छी लगेगी तो इस वीडियो को लाइक तो कर देना, क्योंकि बहुत मेहनत से यार मैं वीडियो बनाता हूं और ऐसे ही वीडियोस के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर देना। तो चलिए गाइस, बिना किसी देरी के इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो जैसा ही गाइस आप देख सकते हैं, ये मेरा नियरेस्ट सर्विस सेंटर है जो कि नेहरू प्लेस में है और मैं यहीं पे आया हूं अपनी फोन के साउंड को ठीक करवाने के लिए। तो देखते हैं मेरे फोन की साउंड ठीक हो पाती है या नहीं। इसमें गाइस आपको अपना नंबर और नाम डालना होता है। उसके बाद आपके फ़ोन पे एक मैसेज आ जाता है कि आपकी कौन सी टर्न है। उसके बाद गाइस एक और मैसेज आता है आपके फ़ोन पे कि आपकी टर्न आ चुकी है, और उसके बाद आप वहाँ के स्टाफ के पास जा सकते हैं, अपना फ़ोन लेके अपनी प्रॉब्लम उन्हें बता सकते हैं। तो इस लिस्ट में गाइस आपको बहुत सारी चीज़ों के प्राइस मेंशन किए गए हैं, जैसे कि आपको और कोई MI के फ़ोन की स्क्रीन रिप्लेसमेंट करवानी है तो इस लिस्ट में स्क्रीन का प्राइस मेंशन है सारे फ़ोन्स का। और साथ में अगर आपको किसी का मदरबोर्ड चेंज करवाना है किसी भी रैम वेरिएंट का, तो सबके इसमें प्राइस मेंशनड है। और साथ में गाइस अगर आपको कोई चार्जर खरीदना है या डाटा केबल, सबके प्राइस में मेंशन किए गए हैं। सर्विस सेंटर में आपको कुछ एक्सेसरीज भी देखने को मिल जाती है जिसे कि आप परचेज कर सकते हैं, जैसे कि पावर बैंक, डाटा केबल, MI बैंड, एयरफोन्स, 2-in-1 डाटा केबल, चार्जर और बहुत सारी और चीज़ें देखने को मिल जाती है। और गाइस यहाँ पे आप देख सकते हैं हॉलीडेज मेंशन किया गया है और यहाँ पे कुछ वारंटी के बारे में भी लिखा हुआ है, तो इसे आप पॉज करके पढ़ सकते हो अगर आपको पढ़ना है तो। ये सारी चीज़ें यहाँ पे लिखी हुई है। और सर्विस आवर देखिए 10:30 AM to 7 PM यहाँ पे लिखा हुआ है, और संडे को क्लोज्ड, और टेलीफोन नंबर भी लिखा हुआ है। और यहाँ पे देख सकते हैं सर्विस सेंटर है, जैसा कि आप देख सकते हैं यहाँ पे। और ये काफ़ी अच्छा यार सर्विस सेंटर मुझे लगा, एक्सपीरियंस भी काफ़ी अच्छा था। तो गाइस, मैं सर्विस सेंटर से वापस आ चुका हूं। अब मैं अपना एक्सपीरियंस आपके साथ शेयर करता हूं। तो गाइस, सर्विस सेंटर तो दिखने में भी काफी अच्छा है और अंदर जाके भी काफी अच्छा है गाइस, क्योंकि वहां पे आपको बहुत सारी एसेसरीज भी देखने को मिल जाती है, जैसे कि पावर बैंक और डाटा केबल, बहुत सारी एसेसरीज देखने को मिल जाती है और सारी प्राइस लिस्टेड है। अगर आपको कुछ भी चाहिए, चार्जर चाहिए या स्क्रीन रिप्लेसमेंट करवानी है, सारे फोन्स की प्राइस लिस्टेड है, नया मदरबोर्ड डलवाना है, तो ये चीज मुझे अच्छी लगी। और गाइस, वहां पे बहुत अच्छी आपको सर्विस मिल जाती है। आपको पहले वहां पे जाके टोकन लेना पड़ता है, उसके बाद आपकी टर्न आती है। तो मेरी टर्न कम से कम 15-20 मिनट में आ गई थी। उसके बाद उन्होंने मेरी प्रॉब्लम पूछी, तो मैंने यार अपनी प्रॉब्लम बताई कि मेरे साउंड में काफी ज्यादा प्रॉब्लम आ रही है, तो उन्होंने मेरी प्रॉब्लम नोटेड डाउन करी। पर एक चीज याद रखना, अब जब भी जाओगे तो पहले अपना बैकअप ले लेना। मैं बैकअप लेना भूल गया था, फिर मुझे उनके सामने 5 मिनट लग गए अपने SD कार्ड में डालने में। तो आप बैकअप लेके जरूर जाना, ये चीज हमेशा याद रखना, क्योंकि आपका फोन वो रीसेट कर देंगे ठीक करने के वक्त। तो यार मैंने अपना फोन दे दिया उन्हें बैकअप लेके, थोड़ा टाइम लगा बैकअप होने में, तो बैकअप होकर मैंने उनका अपना फोन दे दिया। उसके बाद उन्होंने बोला आप आधे घंटे वेट कर लीजिए, आपको आपका फोन मिल जाएगा सही होके। तो मैंने आधे घंटे वेट किया। उसके बाद मेरा फोन जब आया, उसके बाद मैंने अपनी क्वालिटी चेक करी तो बिल्कुल सही क्वालिटी हो गई थी मेरी। बिल्कुल मुझे मजा आ गया कि यार साउंड की क्वालिटी थी बहुत ज्यादा इंप्रूव हो गई थी, इंक्रीज भी हो गई थी, जो न्यू फोन आया था उससे भी ज्यादा इंप्रूव हो गई थी, जैसे कि मैंने एक्सपीरियंस किया। और बिल्कुल भी रिड्यूस नहीं हो रही है बीच में। आप भी सर्विस सेंटर जा सकते हो, अगर कोई भी प्रॉब्लम आ रही है सर्विस सेंटर जाओ, बिल्कुल अच्छा एक्सपीरियंस है यार। कुछ भी ऐसा नहीं है कि आपको ठीक करके नहीं देंगे, वो सब कुछ आपको ठीक करके देंगे, कुछ भी हो जाए। चाहे वो ऐसा नहीं, रिफ्यूज नहीं करते कि हम आपको फोन नहीं लेंगे। और गाइस, मेरी जो साउंड क्वालिटी बिल्कुल सही हो गई है, उन्होंने स्पीकर भी नया डाला है और दिखाया तो आपको, देखिए मेरा रिसिप्ट है जो मुझे मिली थी, में सारे साइन भी हो रखे हैं। यहाँ पे आप प्रॉब्लम पढ़ सकते हो, साउंड
साउंड देखो यार, लिखा हुआ है यहाँ पे साउंड स्पीकर लो साउंड, जैसे आप देख सकते हो यहाँ पे लिखा हुआ है, देख सकते हो गाइस, जैसे कि स्पीकर लो साउंड यहाँ पे लिखा हुआ है। तो ये मेरी प्रॉब्लम थी और वो उन्होंने बिल्कुल फिक्स कर दी है। गाइस मुझे काफी मजा आया सर्विस सेंटर जाके, तो एक्सपीरियंस भी काफी अच्छा था। वहां पे आपको फैसिलिटीज भी सारी मिलेंगी, सर्विसेज भी अच्छी मिलेंगी, सारे वर्किंग डेज उन्होंने लिस्ट आउट कर रखे हैं और रिफ्यूज नहीं करेंगे। आप बोलोगे इसमें बग आ रहा है, बस याद रखना बैकअप लेके जरूर जाना। तो थैंक यू गाइस मेरी वीडियो देखने के लिए। आज की वीडियो अगर आपको इन्फॉर्मेटिव लगी और अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को एक लाइक कर देना और ऐसी वीडियोस के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर देना, क्योंकि हम ऐसी अमेजिंग वीडियोस लाते रहते हैं। सो थैंक यू गाइस हमारी वीडियो देखने के लिए।